अरे अरे बच्चों, देखो देखो, हम तो जॉन डियर ट्रैक्टर और क्रेन गाड़ी को लेकर पत्थर की लोडिंग करने आए थे। लेकिन बच्चों, तभी अचानक चोर आए और बच्चों हमारे जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली और क्रेन गाड़ी को उठा कर ले गए। बच्चों, अब हम बिना ट्रॉली और क्रेन गाड़ी के पत्थर की लोडिंग कैसे कर सकते हैं? चलो चलो बच्चों, हम अपने जॉन डियर ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं और बच्चों चोर से हमारी ट्रॉली और क्रेन गाड़ी को वापस लेकर आते हैं। चलो ड्राइवर, जल्दी जल्दी से जॉन डियर ट्रैक्टर को स्टार्ट करो। अरे अरे, ये देखो बच्चों, हमारे जॉन डियर ट्रैक्टर के सामने तो इतना बड़ा मिट्टी का पुल आ गया। तो चलो बच्चों, हम इस पुल के ऊपर से हमारे जॉन डियर ट्रैक्टर को लेकर जाते हैं। चलो ड्राइवर। ये देखो बच्चों, हमने तो इस मिट्टी वाले पुल को पार कर लिया। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे, देखो बच्चों, यहाँ तो दो ट्रक गाड़ी मिट्टी की लोडिंग करके जा रही थी। लेकिन बच्चों देखो, मिट्टी ओवरलोडिंग होने की वजह से ये दोनों ट्रक गाड़ी तो इस खड्डे में ही जा फंसी। चलो बच्चों, हम ट्रक गाड़ी को इस खड्डे से बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो एक डंपर ट्रक गाड़ी को इस खड्डे से बाहर निकाल दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम दूसरी डंपर ट्रक गाड़ी को इस खड्डे से बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो दूसरी डंपर ट्रक गाड़ी को इस खड्डे से बाहर निकाल दिया। देखो बच्चों, ये डंपर ट्रक गाड़ी तो खड्डों से बाहर आ गई। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। हमें तो हमारी क्रेन गाड़ी और ट्रॉली को ढूंढना है। चलो चलो ड्राइवर। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो दो गाड़ियाँ और एरोप्लेन मिट्टी में दबे हुए हैं। और देखो बच्चों, इन दोनों गाड़ियों के टायर निकालकर इन टायरों को एरोप्लेन पर टांग दिया। अरे अरे, जरूर बच्चों ये चोरों की हरकत है। ये हरकत सिर्फ चोर ही कर सकते हैं। चलो चलो बच्चों, हम इन दोनों गाड़ियों और एरोप्लेन को मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो बहुत ही प्यारी थार गाड़ी है व्हाइट कलर में। देखो बच्चों, इतनी सुंदर गाड़ी को चोर ने मिट्टी में दबा दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम इस गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो सीएनजी ट्रक गाड़ी है। देखो देखो बच्चों, चोर ने तो दो गाड़ियों को मिट्टी में दबा रखा था। चलो चलो बच्चों, अब हम इन टायरों को एरोप्लेन से नीचे उतार लेते हैं। चलो बच्चों, अब हम एरोप्लेन को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो एरोप्लेन को मिट्टी से बाहर निकाल दिया। चलो बच्चों, अब हम इन दोनों गाड़ी के टायरों को अटैच कर देते हैं। 1 2 3। चलो चलो बच्चों, अब हम इन दोनों गाड़ी के टायर को गाड़ियों में फिट कर देते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने तो ट्रक गाड़ी और थार गाड़ी के टायरों को फिट कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे
ये देखो बच्चों, यहाँ इस खड्डे में तो ट्रॉलियाँ और गाड़ियाँ गिरी हुई है। चलो चलो बच्चों, हम पहले ट्रॉलियों को बाहर निकाल लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम इन सभी गाड़ियों को इस खड्डे से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो मॉन्स्टर ट्रैक्टर है। अरे अरे बच्चों, ये इतनी सारी गाड़ियाँ इस खड्डे में कैसे गिर गई? अरे अरे, लगता है बच्चों ये भी चोरों की हरकत है। ये चोर तो बहुत ही बदमाश होते जा रहे हैं। देखो बच्चों, हमारी इतनी प्यारी प्यारी गाड़ियों को इस खड्डे में डाल दिया। अरे अरे देखो बच्चों, इन गाड़ियों के तो आगे वाले टायर निकले हुए हैं। लगता है बच्चों चोर इन गाड़ियों के टायर निकालकर इस खड्डे में फेंक गए। चलो चलो बच्चों, हम पहले इन सभी गाड़ियों को बाहर निकालते हैं। अरे ये देखो बच्चों, ये तो ऑटो रिक्शा की छतरी है। चलो चलो बच्चों, हम ऑटो रिक्शा की छतरी को फिट कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो ऑटो रिक्शा की छतरी को फिट कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम सभी गाड़ियों के टायरों को निकाल लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम इस पानी वाले खड्डे में सभी गाड़ियों के टायरों को निकालकर गाड़ियों में फिट कर देते हैं। वन, टू, थ्री। ये देखो बच्चों, हमने तो सभी गाड़ियों के टायर फिट कर दिए। अरे अरे बच्चों, यहाँ पर मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ तो है, लेकिन बच्चों मिनी ट्रैक्टर कहाँ है? अरे ये देखो बच्चों, ये रहे तीनों मिनी ट्रैक्टर। देखो बच्चों, ये सोनालिका ट्रैक्टर है, ये HMT ट्रैक्टर है और बच्चों ये फार्म ट्रैक्टर है। चलो चलो बच्चों, अब हम तीनों मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों को अटैच कर देते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। हमें तो क्रेन गाड़ी और ट्रॉली को ढूंढना है। चलो ड्राइवर, जल्दी जल्दी से आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ पर तो हमारी ट्रैक्टर गाड़ी है। देखो बच्चों, ये HMT ट्रैक्टर, स्वराज ट्रैक्टर और फोर्ड ट्रैक्टर। देखो बच्चों, हमारी तीनों ट्रैक्टर गाड़ी तो मिट्टी में दबी हुई है। अरे अरे, लगता है बच्चों हमारी तीनों ट्रैक्टर गाड़ी को मिट्टी में चोरों ने दबाया होगा। चलो चलो बच्चों, हम तीनों ट्रैक्टर गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो HMT ट्रैक्टर को मिट्टी से बाहर निकाल लिया। चलो चलो बच्चों, अब हम फोर्ड ट्रैक्टर को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो फोर्ड ट्रैक्टर को भी मिट्टी से बाहर निकाल लिया। चलो चलो बच्चों, अब हम स्वराज ट्रैक्टर को मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो स्वराज ट्रैक्टर को भी मिट्टी से बाहर निकाल लिया। लेकिन देखो देखो बच्चों, इन तीनों ट्रैक्टर गाड़ी के तो टायर भी नहीं है। चलो चलो बच्चों, हम इनके टायर को ढूंढते हैं। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये रहे इनके टायर। चलो चलो बच्चों, हम तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों को टायर के पास लेकर आते हैं और बच्चों ट्रैक्टर गाड़ी में टायरों को फिट कर देते हैं। 1, 2, 3। ये देखो बच्चों, हमने तो तीनों ट्रैक्टर गाड़ी के टायर फिट कर दिए। चलो ड्राइवर, अब हम आगे चलते हैं। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे, ये देखो
बच्चों यहाँ पर तो हमारे जॉन डीरे ट्रैक्टर की ट्रॉली उल्टी पड़ी है। अरे अरे देखो बच्चों, चोर तो हमारे जॉन डीरे ट्रैक्टर की ट्रॉली को यहाँ पर छोड़कर भाग गए। पता नहीं बच्चों हमारी क्रेन गाड़ी को कहाँ छोड़कर गए हैं। चलो चलो बच्चों, हम जॉन डीरे ट्रैक्टर की ट्रॉली को उठाकर जॉन डीरे ट्रैक्टर में अटैच कर देते हैं। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ मिट्टी के नीचे कुछ लग रहा है। चलो चलो बच्चों, हम मिट्टी को साइड करके देखते हैं यहाँ पर क्या दबा हुआ है। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये तो हमारी क्रेन गाड़ी है। अरे बच्चों देखो, चोर ने हमारी क्रेन गाड़ी को मिट्टी में दबा दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम ट्रॉली को अटैच करके क्रेन गाड़ी को ट्रॉली में लोड कर लेते हैं और बच्चों उस पत्थर की ढेर के पास चलते हैं। हमें तो पत्थर की लोडिंग करनी है। चलो ड्राइवर, जल्दी जल्दी से चलो। ये देखो बच्चों, हम तो इस पत्थर की ढेर के पास पहुंच गए। चलो चलो बच्चों, अब हम क्रेन गाड़ी से ट्रॉली में पत्थर की लोडिंग कर लेते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने तो क्रेन गाड़ी से ट्रॉली में पत्थर की लोडिंग कर ली। देखो देखो बच्चों, आज तो हम यहाँ पर पत्थर की लोडिंग करने आए, लेकिन चोर तो हमारी क्रेन गाड़ी और ट्रॉली को लेकर भाग गए। लेकिन देखो बच्चों, हम तो अपने जॉन डीरे ट्रैक्टर को लेकर गए और चोर से हमारी क्रेन गाड़ी और ट्रॉली को वापस ले आए। चलो चलो बच्चों, अब हम क्रेन गाड़ी को ट्रॉली में लोड कर लेते हैं और बच्चों यहाँ से चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर।